नमस्कार। हाउस ऑफ सारंग में आपका स्वागत है। और पिछले भाग में हमने कृष्ण की चेतावनी देखी थी। अब रश्मिरथी तृतीय सर्ग भाग 5 में दिनकर दिनकर जी लिखते हैं, भगवान सभा छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुच आया सा, आ मिला चकित भरमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर, रथ चला परस्पर बात चली, शम दम की टेढ़ी घाट चली, शीतल को हरि ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धनुर्धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है, मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहा तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस केवल रन, सारी धरती की मरण केवल, हे वीर तुम बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरों को भारी है, मती गई मुड़ की मरी है, दुर्योधन को बोलूं कैसे, इस रण को अवरोधू कैसे, सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा, बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार, निर्शन विष्ण बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओर धरूं, सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, समराग्नि तभी समराग्नि अभी तल सकती है, पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल से की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे, तू संग न उसको छोड़ेगा, वह क्यों रन से मुख मोड़ेगा, क्या अघटित घटना करार, तू पृथा कृषि का प्रथम लाल, मनसूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है, शरशाप उठाए 8 प्रहार, पांडव रणने हो तत्पर, माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने असत्य सामने सत्य आया न कभी, किस्मत के फेरे में पड़कर, पा प्रेम बसा दुश्मन घर, निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु समाहर को, पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहा मान इतना मेरा, चल होकर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्राता तेरे, बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मौत मनाएंगे, कुंती का हेतु तनय ज्येष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ, मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम, आरती समद उतारेंगे, सब मिलकर पाव पखारेंगे, पदत्राण भीम पहनाएंगा, धर्मा चिप चवर डुलाएंगा, पहरे पर पार्थ भवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उत्तरा बनाएंगी, पांचाली खान खिलाएंगी, आहा क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा, सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे, खोई मणि को जब पाएंगी, कुंती फूली न समाएंगी, रन अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा, संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा, सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे, कुरुराज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ, यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव को तज रण रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके, सुन सुन कर करना अधीर हुआ, शन एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी यह माया है, जो कुछ आपने बताया है, दिनकर से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूँ, ग्लानि की व्यथा मैं ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन्मत्त यह सोचा करता हूँ, कैसी होंगी वह महाकरार, नीच धन से शिशु को निकाल धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है, सेवती मांस 10 तक जिसको, पालती उधर उधर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, आती फिर उसको फेंक नहीं, नागिन होंगी वह नारी नहीं है, कृष्ण आप चुप रहिए, पर इस पर अधिक न कुछ कहिए, सुनना न चाहता तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन, वह नहीं नारी कुलपाली थी, समर्पिणी परम विकराली थी, पत्थर समान उसका हृदय था, सुत के समान बढ़कर प्रिय था, गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छुपा करके दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया,
माँ का पै भी ना पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबको भव मुझ पर तनी रही, कन्या वह रही अपरिणीता। जो कुछ बीता मुझ पर बीता, मैं जाति गोत्र से दीनहीन राजाओं के सम्मुख मलिन रोज, जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था, पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में चलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई व्रता। छिप कर भी तो सुदीन ले न सकी, छाया आंचल की न दे न सकी। माँ पाँच तनय फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या पांच पुत्र हो जाने पर, सुत के धन गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर नारियां सदैव हो जाती है, बिचड़ियों को गले लगाती है। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझ में हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी मुझ में है, वह शाप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या कहना चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव ये परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी न एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय किंचित न स्नेह दर्शाता था, विश्व व्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, आंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है मुझे, जननी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा ये भी सुनिए। सच है कि झूठ मन के गुनिए, धोलों में मैं भी पड़ा हुआ। किसने ससने पा बड़ा हुआ, किसने मुझको सम्मान दिया, नुकता के महिमान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन निच्चर पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते हैं जिसे असल जीवनी देने आया वह दुर्योधन, वह नहीं भिन्न माता से है बढ़कर, सोदर भाता से है। राजा रंक से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नव जन्म दिया उसने। मैं ऋणी हूँ कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य यह सूर्य सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। पुर सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है कि मेरी आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे बल पर ठाना है उसने महासमर, पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उसने पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भागयती जाऊंगा। कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा, कुंती का मैना भी एक तनय, जिसको होगा इसका प्रत्यय, संसार मुझे धिक्कारेगा। मन में यह वही विचारेगा, फिर गया तुरंत जब राज्य मिला। यह कर्ण बड़ा पापी निकला, मैं ही न सोच सकूंगा ढंग, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही अर्जुन ने अद्भुत नीति गई। चल चार कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया, कोई भी कहीं न चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान में मेरे होंगे मिट्टी समान, लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप पर कर रहे आर, कुंती के मुख से कृपाचार्य सुनी वही हुए लज्जित हुए। हम क्यों रन के सज्जित हुए, मिलता ना करे दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चढ़ी। यह बीच नदी की धारा है, सुलझाना फूल किनारा है। ले ली भले यह धार मुझे, लौटाना मुझे स्वीकार मुझे। धर्मराज का क्यों ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलो कुछ तन के। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव यह सुयश सुयश ही क्या है।
सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते, ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खो खोते हैं। और रश्मिरथी तृतीय सर्ग भाग 5 थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा था। तो मिलते हैं जल्दी रश्मिरथी तृतीय सर्ग भाग 6 में। तब तक के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।